Hello students, how are you? Yesterday we have discussed about different types of food like energy giving food, protective food and bodybuilding food. Now today our topic is balanced diet. Now what is balanced diet? Balanced diet hum kise kehte hain? Now let's read a diet which has a variety of food from all the food groups in the required amounts is called a balanced diet. क्या होती है balanced diet? एक ऐसी diet, ऐसा खाना जो हम खाते हैं उसमें हर तरह के food groups उसमें अगर होते हैं तो उसको बोलते हैं balanced diet. ठीक है, अब कौन कौन से food groups हैं? Food groups अगर हम बनाएं तो different food groups हैं, जैसे fruits, vegetables, grains, प्रोटीन, डेयरी प्रोडक्ट्स, ये अलग अलग तरह के फूड ग्रुप्स हैं. मैंने आपको आज 5 फूड ग्रुप्स बताए हैं और ये फूड ग्रुप्स में जो भी खाने की चीज़ें हैं हमें इनको सबको अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए. देन ओनली देन दैट इज कॉल्ड अ बैलेंस्ड डाइट. ठीक है, अगर सारे इससे हमें हर तरह के न्यूट्रिएंट्स और मिनरल्स हमें मिलते हैं. अ बैलेंस्ड डाइट प्रोवाइड्स अस विद एनर्जी, helps us grow properly and keeps us healthy and strong. अब हमने कल रीड किया था एंड what are energy giving food. ठीक है, it consists of energy giving food, bodybuilding food and protective food. Right? We must drink plenty of water. Water has several important functions in the body. Plenty means sufficient amount of water. It means in a day we have to drink 6 to 8 glasses of water. 3/4 of our body is made up of water. 3/4 means agar if this is whole then these are 4 parts and this is called 3/4. Right? 3/4 of our body is made up of water. Water helps maintain the body's temperature. It helps nutrients travel to all parts of the body. Water is also good for the skin and helps the body to process food more efficiently. A process kya hai? Jo digestion ka process hai. Okay? Digestion process that works more efficiently if we drink plenty of water in a day. So we must drink 6 to 8 glasses of water per day. Next is food choices. So read it. Some people eat eggs, meat, fish and chicken. These are non-vegetarian things. They are called non-vegetarian. Right? जो लोग meat वगैरह, fish, chicken और eggs खाते हैं they are called non-vegetarian. And those who do not eat, they are called vegetarian. People who do not eat meat, fish and chicken are called vegetarians. Their diet consists of fruits and vegetables एंड मिल्क प्रोडक्ट्स. बेटा आप में से भी बहुत से ऐसे बच्चे होंगे जो कि ये नॉन वेज चीज़ें नहीं खाते. ठीक है, बट वी गेट मिल्क फ्रॉम एनिमल्स एंड इट कंसिस्ट इट्स इन वेजिटेरियंस डाइट. ओके, नाउ लुक हियर, पीपल हु डू नॉट हैव एनी प्रोडक्ट फ्रॉम एनिमल सोर्सेस such as meat, milk, curd, cheese or butter are called, these are called vegan. Okay, vegan or vegan. तो इसमें बताया कि जो लोग मिल्क भी नहीं पीते, कर्ड भी नहीं खाते, चीज और बटर और घी जो भी चीजें दूध से बनती है अगर वो भी नहीं खाते उनको बोलते हैं vegans. ठीक है, there are 3 categories: non-vegetarian, vegetarians and vegans. India is a country with diverse food habits. Diverse means different. कि
कुछ लोग राइस खाना पसंद करते हैं, कुछ वीट खाते हैं, तो अलग अलग जो स्टेट्स के लोगों का खाना अलग अलग होता है। फूड इज़ अ पर्सनल चॉइस, वी मस्ट रिस्पेक्ट द फूड हैबिट्स ऑफ अदर्स, कि जो लोग खाना उनकी अपनी चॉइस है वो कैसा खाना खाना पसंद करते हैं, राइट। डिफरेंट लोग डिफरेंट टाइप का खाना खाना पसंद करते हैं। अनहेल्दी फूड, नाउ व्हाट इज अनहेल्दी फूड? फूड इज ऑलवेज हेल्दी, बट देयर आर सम फूड आइटम्स विच आर नॉट गुड फॉर अवर हेल्थ, दे आर लो इन न्यूट्रिशन वैल्यू, सो दीज आर कॉल्ड अनहेल्दी फूड एंड इन अदर नेम इज जंक फूड। ओके, जंक और अनहेल्दी फूड इज लो इन न्यूट्रिशनल वैल्यू, इट इज ऑफन हाई इन फैट शुगर एंड कैलरीज, राइट। ठीक है, इसमें क्या होता है, शुगर, अब जैसे ये कोल्ड ड्रिंक है तो इसमें बहुत, ये बहुत ज्यादा मीठी होती है, इसमें कैलरीज बहुत ज्यादा होती है, राइट। तो इसको हम अनहेल्दी फूड बोलते हैं। जैसे बर्गर, इसमें न्यूट्रिशियस वैल्यू बहुत कम होती है, ठीक है। जो ये बर्गर होता है ये मैदा से बना होता है, दैट इज नॉट गुड फॉर अवर हेल्थ। अ लिटिल बिट इज नॉट बैड, बट टू मच ऑफ अनहेल्दी फूड कैन मेक अस सिक। जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि हम थोड़ा बहुत तो खा सकते हैं, बट हमें बहुत ज्यादा जंक फूड नहीं लेना चाहिए। दिस कैन मेक अस सिक, हमें बीमार भी कर सकता है, राइट। सो द चैप्टर इज ओवर हेयर, यू हैव टू रीड एंड अंडरस्टैंड दिस चैप्टर। ओके, बाय, सी यू नेक्स्ट क्लास।